फ्रेंड्स, मैं हूँ नॉलेज फॉर ऑल से आपके साथ। आज मैं एक हर्बल टी बनाने जा रही हूँ जिसके अंदर बहुत कम चीज़ें हैं लेकिन बहुत यूज़फुल है। मेरे फ्रेंड्स ने कहा कि उन्हें ऐसी टी बना के दी जाए जो मेरी मदर हमें बना के देती हैं और वो बहुत यूज़फुल होते हैं, स्पेशली फॉर कोल्ड सीज़न। जब विंटर आ जाते हैं तो आपको कफ़ और ये कोल्ड की बहुत होता है, बहुत कंजक्शन हो जाता है, चेस्ट और बहुत खांसी वगैरह आ रही होती है, तो आप मेडिसिन नहीं खाना चाह रहे होते। आप चाहते थे क्विक हमें कोई ऐसी चीज़ मिल जाए जिससे बहुत जल्दी रिलीफ मिल जाए। तो ये टी बहुत सिंपल है, हर्बल टी है, आप इसको मिनटों में बना सकते हैं और बहुत जल्दी इससे आपको फ़र्क वहाँ से नज़र आएगा। इन टी के अंदर जिन जिन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत होती है वो ये हैं। हमें 3 अदद ग्रीन हरी इलायची चाहिए। इसके बाद एक हमें स्टिक दालचीनी की चाहिए, 2 अदद हमें लौंग चाहिए और पिंच ऑफ टी, कोई सी भी आप जो यूज़ करते हो वो चाहिए। अब हम इसका आपको मेथड बताते हैं इसके लिए क्या करना है। हमें लेना है 2 कप पानी। आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ पहले सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको मिलती रहे मेरी लेटेस्ट वीडियोस। और अब हम स्टार्ट करते हैं अपनी टी। और इसके लिए ज़रूरी है कि आपको एक पैन चाहिए, उसके अंदर आपको 2 कप पानी चाहिए। आप 2 कप पानी डाल लीजिए और फिर इसके अंदर आपने ये 3 इलायची जो कि है वो डालनी है और साथ ही साथ ये दालचीनी जो थी हम वो डाल देंगे और 2 लौंग ये है, ये भी हम साथ में डाल देंगे। अब हमने क्या करना है, हमने पत्ती नहीं डालनी है, पत्ती सबसे लास्ट में डलेगी और इसके बाद हमने इसको कवर करके रख देंगे ताकि इसका बॉयल हो जाए अच्छे से। और इसका फ्लेम भी थोड़ा सा हाई कर देंगे हम, ये अच्छे से बन जाए तब तक इसका कलर आ जाए। जब सब चीज़ों का कलर आ जाएगा, टी बिल्कुल डिफरेंट कलर में आ जाएगी, तो फिर इसके अंदर जब 2 कप से 1 कप पानी रह जाएगा फिर हम इसके अंदर पिंच ऑफ टी ऐड करेंगे। तब तक हम इसे दम में पकने देंगे। अब ये बॉयल आ रहा है इसमें और टी का कलर चेंज हो जाएगा, बॉयल आना शुरू हो गया। अब कुछ ही देर में इसका कलर चेंज हो जाएगा टी का और फिर हम इसके अंदर बॉयल होने के बाद इसके अंदर पिंच ऑफ टी ऐड करेंगे। तब तक हमें वेट करना है और इसमें पानी भी थोड़ा रिड्यूस हो जाएगा, 2 कप से 1 कप पानी रह जाए। मैं इसमें अपना कलर चेंज कर दिया है, पानी भी रिड्यूस हो गया है। अब इसका कलर भी जो है लाइट ब्राउन कलर का हो गया है। इस स्टेज पे हम जो हैं अब पिंच ऑफ टी ऐड करेंगे। अब इसको मज़ीद हम पकने देंगे और इसके साथ साथ इसको हम वेट करेंगे कि और मज़ीद इसका कलर इन्हेंस हो जाए। टी बिल्कुल रेडी हो चुकी है, इसको हम अब कप में निकाल लेंगे और इसको छान के कप में निकालेगा ताकि इसके जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो पीने में ना आए। करना है, छानना है और इसमें अब हम कप में निकाल लेंगे। इसको आप विदाउट शुगर ज़्यादा पिए तो ज़्यादा इफ़ेक्टिव है और शुगर ना ही यूज़ करें तो बेहतर है। इसकी अफादियत विदाउट शुगर ज़्यादा है तो आई थिंक वो ज़्यादा इफ़ेक्टिव होगी। तो आप इसको इस्तेमाल करें विदाउट शुगर, ये बहुत इफ़ेक्टिव होगी। रेडी हो चुकी है और इस टी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि कैसी लगी। और इसके बारे में जो भी क्वेश्चन हो आप मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट्स में। एंड अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए नॉलेज फॉर ऑल को और अपनी फ़ीडबैक से मुझे ज़रूर आगाह कीजिएगा। तब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा और अपने दुआ में मुझे याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।